Rizwan with us. He will speak in Urdu and I will translate into English. First, we will take the English questions. Please send your request in the chat, please. Thank you. Yes, Julian, you can ask a question, please. Yeah, very well batted today. How difficult were those conditions compared to anything else you've faced before in your career? बिल्कुल जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डिफिकल्ट कंडीशन थी क्योंकि स्विमिंग इस तरह हमारे पाकिस्तान में सम पिचेस पे होता है जहाँ पे जैसे एबटाबाद हमारा पिशावर जहाँ पे स्विंग वगैरह होता है मगर स्टिल आउट पहले ओवर से लेके 70-75 ओवर्स तक स्विमिंग कंडीशन पहली दफा मैं देख रहा हूँ और मेरी करियर का ये अच्छा एक्सपीरियंस है. He said that yes, conditions are very much difficult. In Pakistan, there are some places like Abbottabad and Peshawar where we have the swimming conditions, but it's swimming condition here in for 70 overs is very difficult. And in first time, I'm seeing this kind of swimming conditions. Thank you. Welcome. Okay, any more question in English or Rory, you want to ask question, please? Yeah, I'm good, thank you. Can I just ask, your innings was obviously in two separate parts. You were very quiet at the start, just trying to get through, and then when the tail end was in, you really changed how you batted. Can you explain to us your decision to shift gears? बिल्कुल जी बिल्कुल जैसा कि आपने देखा है कि अर्ली ऑन जहाँ पे मेरे साथ बैट्समैन खेल रहा था बाबर भाई तो मैं उसको कॉम्पैक्ट खेल रहा था जो मिलता रन उसी पे जाता मगर जैसे ही बाबर भाई आउट हो गए टेल आउट मतलब टेल एंडर साथ आ गए तो फिर आपको पता है रन ढूंढने पड़ेंगे तो इस फॉर्मेट में आपको हमेशा एक अच्छे प्लेयर के लिए यही करना पड़ता है कि जहाँ पे बैट्समैन खेल रहा हूँ मतलब कुछ फेजेज आते हैं टेस्ट क्रिकेट में कुछ फेज ऐसे होते हैं जो रन करने के होते हैं कुछ फेज ऐसे होते हैं जहाँ पे जो ना काम रन स्टे करना होता है तो अलहमदा वो दोनों उसी पे जगह पे अर्ली ऑन मुझे काम करना पड़ा जो बाबर भी साथ खेल रहे थे वो बॉल जब मिलता तो वो जाता जैसे टेल आ गया तो अलहमदा फिर मैंने अटैक किया और लपा के फजल से बेहतरीन हो गया. Yes, sir. Rizwan said it. It's early on when the Babar is playing with me. I'm playing the compact cricket, and when the tails come, then I have to score runs, so I have to change. And in Test cricket, there are phases, and we have to play according to the phase. And with the tail enders, I try to get more runs with them. Can I also ask how keen were you guys to stay out there and play? Obviously, I imagine your bowlers were pretty keen to take advantage of these conditions also. बिल्कुल जी जैसे सबके सामने नजर आ रहा है कि ये यहाँ पे एक स्विमिंग कंडीशन है हमारे यहाँ पे फास्ट बॉलर्स को सूट करता है इंग्लैंड थ्रू आउट तो अभी भी हमारा जो पोजीशन है अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ इस हम थोड़े से तगड़े हो गए क्योंकि जो हमारे रन आ गए तो फाइटिंग बैक इसलिए क्योंकि थ्रू आउट पे फर्स्ट ओवर से लेके 80 ओवर तक सिम हो रहा था तो एक हमारे फास्ट बॉलर्स काफी इस चीज के लिए है कि अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह हमने अच्छा टारगेट लगाया हुआ है. Yeah, he said that it's seeming conditions for the fast bowlers, and we have scored good runs, and our fast bowler of capable of taking wickets, so they are keen to bowl tomorrow. Okay, Amir, please. Ji, assalamualaikum, Rizwan. The question I have is about the this bad light situation. I mean, you know, there are lights in the stadium, but you know, there's you know, players are coming on and off. Obviously, it's very frustrating. So, just tell us about how you feel about this whole coming on and off, and you know, whether the lights are there, whether you should have played on, and so on. बिल्कुल जी डिस्टर्बिंग्स तो रही क्योंकि थ्रू आउट आप देखते रहे कि लाइट्स तो सुबह से लेके ऑन थे और जिस तरह बैड लाइट पे से इन ऑन ऑफ होता रहा तो एक मुश्किल होता है बैट्समैन के लिए जब आते हैं आप सेट होते हैं उसके बाद फिर जाते हैं फिर आते हैं फिर सेट होता है मगर ये एक मुश्किलात इंटरनेशनल क्रिकेट में होती रहेगी. ऐसे नहीं कि इंटरनेशनल क्रिकेट बहुत ईजी क्रिकेट है ये सारी मुश्किल हमें फेस करनी पड़ेगी तो क्योंकि अपीरिस के बाद जो है एक टीम जो है रिजल्ट देती है तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी फेज से गुजर रहे हैं. थ्रू आउट अगर आप देख लें टॉस भी जीता अल्हम्दुलिल्लाह ब्रेव डिसीजन हमने किया है हमने बैटिंग की है मगर कल से यही सेम चल रहा है बारिश बैड लाइट इन आउट ऑन तो इस वजह से थोड़ा सा डिस्टर्बेंस रहा है मगर फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पोजीशन इस वक्त काफी बेहतर है. बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू.
you don't need to translate it. Okay, we will take the Urdu question, please. Ji Shukur bhai. Assalamu alaikum, Rizwan. Wa alaikum assalam wa barakat. Rizwan, 95 Australia mein kiye, uske baad phir jo hai wo thoda sa thehrao aa gaya innings mein, aur aaj phir mashallah badi zabardast zimmedari ka mudahira kiya. तो कुछ प्रेशर था कि पिछली इनिंग्स में बड़ा स्कोर नहीं हो पा रहा था, तो वो सोच रहे थे कि अब ड्यू है एक बड़ी इनिंग्स, और मतलब जिस तरह की, और कितना मुश्किल होता है कि मतलब टेल एंडर के साथ जो है वो इनिंग्स को आगे बढ़ाना और स्कोर को उस तरह ले जाना कि माकूल स्कोर हो जाए, तो ये किस तरह जहन में सारी चीजें चल रही थी दोनों, मतलब एक तरफ आपका स्कोर नहीं था पिछला, और एक ये कि टेल एंडर्स के साथ कितना मुश्किल होता है जैसे कि आज आपने खेला है. जी शक्कर भाई, बिल्कुल मेरे लिए स्पेशली एक एक्सपीरियंस है, क्योंकि अगर मैं डोमेस्टिक में खेलता हूँ तो मैं टॉप ऑर्डर्स में तकरीबन 4-5 तक आता हूँ, तो उसमें यहाँ पे आके जिस तरह टेल के साथ खेलना होता है, तो ये मेरी एक लर्निंग प्रोसेस है, क्योंकि मैं लाबी भी तकरीबन जब ऑन ऑफ हो रहे थे, तो मिज़मा भाई से भी मेरी बात हुई थी, यूनस भाई से भी बात हुई, दोनों से बैठ के मैंने बात की है कि मिज़मा भाई इन सिचुएशन में मैं क्या करूँ, तो दोनों यूनिस भाई ने भी काफी टिप्स दिए कि बेटा इस तरह ये करना है, मिज़मा भाई ने भी कहा कि क्योंकि मेरा फर्स्ट टाइम नहीं बल्कि मतलब चलता आ रहा है, मगर टेल के साथ यहाँ तक परफॉर्मेंस और इस कंडीशन में से निकलना तो काफी मुश्किल है मेरे लिए, और मैं तो ये कह रहा हूँ मेरे लिए एक लर्निंग प्रोसेस है कि टेल के साथ खेलना और कैसे बिल्डअप करना है अपने लिए और टीम के लिए, तो अलहमदुलिल्लाह लर्निंग प्रोसेस में चल रहा हूँ. जी हाफिज. अस्सलाम वालेकुम रिजवान, अगर हम देखें अब जिस तरह का पिच है, तो अगर जैसा पिच है जैसे गेंद अभी भी स्विंग हो रहा है, कल से ज्यादा लग रहा है जिस तरह कंडीशन है, क्योंकि पिच कवर रहेगा स्विंग होगा, तो क्या समझते हैं अब हमारे बॉलर्स इस पोजीशन में हम लोग हैं कि इस मैच में अगर पूरा मैच 4 इनिंग्स हो तो कहाँ देखते हैं पाकिस्तान को इस परफॉर्मेंस के बाद? जी बिल्कुल जी, हमारी पोजीशन इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह फाइट बैक में है, जिस तरह हम यहाँ पे आ गए स्कोर कर गए अल्हम्दुलिल्लाह, तो बस यहाँ पे सिर्फ इतनी है कि अगर इंशाल्लाह हम 30 से 40 रन अगर और ऐड कर जाए अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह, तो ये है कि हमारे मैच में काफी चांसेस है. अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह इस पोजीशन पे अगर हम उसको अपने आस पास आउट कर ले तो स्टिल मैच इज ऑन, क्योंकि आप देख रहे हैं कि काफी सीमिंग कंडीशन है साउथहैम्पटन में, तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई नहीं कि हमारी टीम 220 230 से करीब आउट हुई हो रही है या जो भी मतलब आउट हो गए हम, मगर उनके लिए भी काफी मुश्किल है, सीमिंग कंडीशन है तो संभलना इतना आसान नहीं है. जी अली हाशमी, कैसे समझते हैं आप, समझते हैं कि हम कॉल बैक हम इसमें वापस आ सकते हैं मैच में और एक बहुत ही जबरदस्त तरीके से मुखालिफ टीम को आउट कर सकते हैं और फिर दोबारा से तीसरी इनिंग्स में हम स्कोर कर सकते हैं? आशमी भाई अल्हम्दुलिल्लाह सबके सामने कि जिस तरह हमने फाइट बैक किया अल्हम्दुलिल्लाह, तो पाकिस्तान टीम इस टाइम एक अच्छी पोजीशन पे है, जिस तरह हमारे बॉलर्स है शाहीन शाह और आबास भाई और नसीम शाह जिन्होंने मैनचेस्टर में करके दिया अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब सबके सामने वो लक साथ उनके चली गई, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बॉलर्स ने करके दिया, और अल्लाह से उम्मीद इंशाल्लाह कि हमारे बॉलर्स यहाँ भी अल्लाह उनको करवाएंगे, और स्टिल आप देख रहे हैं कि सेम तो कहीं पे किसी टाइम भी नहीं रोका, मगर सिर्फ हाँ वो अलग कह सकते हैं हम कि बेड लाइट की वजह से हम ऑन ऑफ हो रहे थे, वो उनको बॉलर्स को थोड़ा रेस्ट मिलता रहा, मगर हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बॉलर्स कैपेबल है, हमारे तीनों यासर शाह हमारे साथ 4 बॉलर हमारे, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम उनको पकड़ेंगे इंशाल्लाह सीजन रन में. जी फैजान. रिजवान, आप समझते हैं कि ये जो आज की आपकी इनिंग और आई होप के इसको आप और आगे करें, नाकदीन को जवाब मिलता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता? किसको जवाब मिल रहा है? जो तनकीद करते हैं जो लोग आप. अच्छा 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 भैया फैजान भाई, जो तनकीद करते हैं अल्लाह पाक मुझे भी हिदायत दे उनको भी हिदायत है, मुझे इस चीज की परवाह इसलिए नहीं क्योंकि मैच मुझे तो नहीं पता कि कौन तनकीद कर रहा है कौन अच्छा कह रहा है, मेरे सामने तो सिर्फ ये ग्राउंड है, मेहनत है और रिजल्ट में अल्लाह पे छोड़ा हुआ है, मुझे इसके अलावा कुछ भी नहीं पता, ना कुछ देखता हूँ ना कुछ पता होता है, तो बस यहाँ आके आपके सामने बैठ गए हूँ, जो है सच वो अपने दिल से बोल रहा हूँ, तो इस चीज की मुझे परवाह नहीं, इंशाल्लाह मेहनत कर रहा हूँ, अल्लाह पाक सिल्ला दे रहे हैं और जब तक है इंशाल्लाह करता रहूंगा, अल्लाह से मांगता रहूंगा, सबके सामने यही है मेरे, मुझे तो सिर्फ इतना ही आता है, बाकी जो मेरे पीछे बोलते हैं मुझे भी अल्लाह पाक हिदायत दे, उनको भी अल्लाह पाक हिदायत दे. जी असर प्लीज. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह. रिजवान, आपने कहा कि बैटिंग से पहले आपने मिसबाह से और यूनुस से बात की कि मैं क्या करूं,
मुझे शायद ऐसा लग रहा है कि आप ऊपर के नंबरों पे खेलने चाह रहे हैं, क्योंकि डोमेस्टिक में भी आप ऊपर ही खेलना चाहते हैं, तो क्या समझते हैं कि मिस्बा या यूसुफ साहब के हवाले से बात करेंगे कि आपको ऊपर के नंबरों पे ज्यादा बेहतर रहेगा? नहीं नहीं ब्रदर, आप मेरी बात को गलत समझ गए। मैंने ये नहीं कहा कि मैंने बैटिंग से पहले, मैंने ये कहा है कि जब हम इन आउट हो रहे थे इस दौरान, तो जैसे ही बाबर भाई आउट हो गए तो हमारे पास जो, अगर आप देखें मैं डोमेस्टिक में खेला हूँ, यहाँ पे 6-7 पोजीशन भी ऐसे इंटरनेशनल में ऐसे एक बंदा होना चाहिए जो ऊपर को डोमेस्टिक में टॉप पे खेलता हो। तो ये क्योंकि यहाँ पे भी समटाइम ये होता है कि 60 आप अगर 6-7 नंबर की बैटिंग आती है तो 70 ओवर से करीब आता है, 70 ओवर के बाद नया बॉल आता है, 80 ओवर के बाद सॉरी, तो जब वो 80 ओवर के बाद नया बॉल आता है तो उसको भी ये खेलना आना चाहिए। तो मेरी सिर्फ उस ये डिस्कशन हो रही थी कि ये अभी जो तेल आया तो इस दौरान मैं क्या करूं, तो ये एक मशवरा मिला है कि यार 3-4 बॉल्स के लिए वेट करो, ये करो ये करो, जो हमारे अलहमदुल्ला ने मुझे बताया। और मैं कभी भी इनके लिए इस चीज पे आमादा नहीं करूंगा कि मुझे टॉप ऑर्डर या मुझे लोअर ऑर्डर, आप देख ले जिस तरह मुझे मुझे जो रोल दिया जाता है मैं कोशिश करता हूँ उस रोल को उस तरीके से अदा करने का, क्योंकि पाकिस्तान की डिमांड है सबके सामने कि मैंने पहले 5 गेंदों पे किए, उसके बाद मेरे 38 बॉल चले गए 8-9 रन पे, क्योंकि उस टाइम मुझसे डिमांड ये थी कि जब बैट्समैन खड़ा है बाबर आजम तो प्रॉपर क्रिकेट हम खेलने जा रहे हैं, तो इसलिए मैं कोई मतलब वो नहीं कर रहा। मगर सडनली जैसे ही बाबर भाई आउट होते हैं तो देखिए मेरा गेम चेंज हो गया, मुझे प्लान कुछ और दे दिया गया टीम मैनेजमेंट की तरफ से, तो अल्हम्दुलिल्लाह प्लान चेंज हुआ तो उस प्लान पे गया, अल्हम्दुलिल्लाह हमें कामयाबी, अल्लाह पाक ने कामयाबी दे दी। जी हैदर प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम रिजवान, मेरा सवाल ये कि आप आपकी आज बैटिंग देख के कुछ ऐसा लगा है कि आपने अपना कुछ स्टाइल चेंज किया है खेलते हुए, आप बॉडी को पीछे काफी ला रहे हैं, तो ये स्विंग और सीम को कंट्रोल करने के लिए है या आपके एक्शन में कुछ तब्दीली आई है? नहीं नहीं जी बिल्कुल, थोड़ा सा चेंज किया है, थोड़ा सा ज्यादा नहीं किया, सिर्फ बल्ले का जो स्टाइल है यूनिस भाई ने कहा कि थोड़ा सा उसको ऊपर रख, और इस वजह से मिर्जा भाई ने हम दोनों उस दिन भी इसी पे डिस्कस किया कि यहाँ पे थोड़ा सा सीमिंग कंडीशन है, तो जब मगर ये भी तभी मैंने किया जब मैं रन ढूंढने जा रहा था, जब अर्ली ऑन कॉम्पैक्ट था उसमें मेरा कभी भी बल्ला ऊपर नहीं था ना मेरी बॉडी पीछे गई है, बॉडी ऊपर ही रही, मगर जहाँ पे रन ढूंढने जा रहा था इसलिए शुरू में कहा है कि मैं जब ऑन ऑफ हो रहा था उसी दौरान मैंने जाके मशवरे की, उसमें से एक ये भी था जो यूनिस भाई ने कहा है कि थोड़ा सा बल्ला को ऊपर रखना है और मिर्जा भाई ने कहा कि आप स्टेप बाहर रखना है, तो ये इस दोनों पे काम किया तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें अल्लाह पाक ने हमें बर्तरी दे दी अल्हम्दुलिल्लाह। जी तसद्दीक प्लीज आप कुछ। अस्सलाम वालेकुम रिजवान। वालेकुम अस्सलाम वाला बरकात। जनाब आप बता सकते हैं कि पहले इनिंग पहले टेस्ट का जो मतलब आज मैच जीते जीते हार रहे थे वो कितना असर हुआ था इस टीम के ऊपर, हमारी टीम पे? जी बिल्कुल जी, देखिये मेरे ख्याल से जितना दुख हमारे पाकिस्तानी अवाम को हुआ है उससे ज्यादा हम उसके शरीक, हम भी पाकिस्तानी है अल्हम्दुलिल्लाह, हमें काफी ज्यादा दुख हुआ इस चीज का क्योंकि सबके सामने था कि ये जीता हुआ मैच था। मगर ब्रदर आप हमारी क्रिकेट अगर आप दुटा के देख ले तो उसमें अगर हम सिंपल यही कहते हैं कि हॉकी बाय ट्रिक्स, फुटबॉल बाय पावर्स और क्रिकेट बाय चांस, तो हमने अगर कोई पाकिस्तान का कोई भी बंदा हम पे ये उंगली उठा के दिखा दे कि यार किसी लड़के ने एफर्ट नहीं की तो ये गलत बात होगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 11 के 11 बंदों ने एफर्ट की, पूरी मैनेजमेंट ने एफर्ट की थ्रू आउट द क्रिकेट, थ्रू आउट द 4 दिन अगर आप उठा के देख लो उस टेस्ट में हमारा हर एक सेशन हम उन पे हावी थे अल्हम्दुलिल्लाह, मगर वो सिर्फ एक सेशन में, जिस सेशन में उनकी लक साथ कर गई क्योंकि वो क्रिस वॉक्स की बैटिंग आप देख ले, बटलर की देख ले, एज स्टॉप एज लग के फील्डर के दूर गिर गई, इधर दूर गए, वो एज मार रहे अंदर जा रहे, तो ये एक लक थी थोड़ी सी उनके फेवर में चले गई जिसकी वजह से मैच हमसे चला गया, मगर उससे कोई बात नहीं अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम स्ट्रांग है, हमने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के एहसान है कि इस स्विमिंग कंडीशन में अच्छी पोजिशन में इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये अल्लाह से मांगेंगे ये भी जीतेंगे इंशाल्लाह और अगले भी जीतेंगे इंशाल्लाह। बीच में कोई स्लेजिंग का दानियल सॉरी वो जो स्लेजिंग का मतलब देख रहे हैं वो मतलब रोहित बंस के साथ बात हो वो कुछ गलत समझ गया था, वो हमारे प्लेयर आपस में बात कर रहे थे तो रोहित बंस ये समझ गए कि शायद ये मुझे कुछ कह रहा है, तो फिर हमारे लड़कों ने सुखा है कि क्या आप कहना चाहते हो कि हमें बताओ, उसमें ऐसा कुछ नहीं अल्हम्दुलिल्लाह काफी मेरे ख्याल से काफी लवली इस दफा लास्ट टाइम जब हम ऑस्ट्रेलियन से भी मिले थे तो काफी लवली माहौल, अभी इनसे मिले तो काफी लवली माहौल, मतलब बहुत अच्छे लड़के इंग्लैंड वाले भी और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हमारे सब आपके सामने है। दानियल प्लीज। रिजवान मैंने
पूछना था कि काफी सोशल मीडिया पे इस चीज की तनकीद थी कि लाइट की वजह से बार बार अंपायर्स आ रहे थे जा रहे थे, कुछ लोग कह रहे थे कि लाइट ठीक है, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट जो वहां थे वो कह रहे थे कि लाइट में खेला जा सकता था, तो आपने थोड़ा सा इसका जिक्र किया, आप एंड पे तो काफी फ्लुएंट लग रहे थे, लेकिन आपका क्या ओपिनियन है, आपका दिल था कि आप थोड़ा और खेलें और फिर जब उनकी बैटिंग आती है तो प्रेशर में आए, या फिर लाइट आपको लगता है खराब हो चुकी थी? देखिए जी, अगर हमारे दिल की बात है तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है, हम तो तैयार थे कि खेल ले, मगर ये कि डिसीशन अंपायर्स का होता है, वो क्योंकि वो सोल जजेस है, वो ऐसे नहीं करते, क्योंकि वो देखते लाइट्स का कि खुदा ना खासा कि ऐसे ना हो कि किसी प्लेयर को लग जाए या किसी मतलब नजर सामने, क्योंकि वो उनका जो लाइट मीटर होता है उस पर चलना पड़ता है उसके, क्योंकि वो दरमियानी फैसला करता है दोनों टीमों के लिए, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देख ले तो किसी भी टाइम हमें अगर जैसे मैनचेस्टर में मैच हुआ कहीं पे मैच रुक जाता है तो अगले दिन वो मैच पर हमारे लंबा कर देते, सेशन लंबे कर देते, तो मैं ये चाहते तो है कि मैचेस ज्यादा हो, मगर बेड लाइट की वजह से जो है ना वो उनके पास लाइट मीटर होता है, मतलब उसमें ऐसा कोई नहीं होता कि अपनी मर्जी के मुताबिक, नहीं वो लाइट मीटर देखते हैं जो दोनों टीमों के लिए सूट करता है तो उसी पे वो दोनों चलते हैं। थैंक यू, वेलकम।